अस्सलाम वालेकुम गाइस। अब हम रवाना हो गए हैं शॉप से। शेखू मुनीब को अभी पिक करेंगे और उसके बाद जनाब जा रहे हैं खाना खाने। हैप्पी रेनी डे है ना आज, इसलिए जी शेखू मुनीब साहब आ गए हैं। वाओ, शेखू मुनीब साहब आ गए। वालेकुम सलाम। शेखू मुनीब साहब कैसे हैं आप? हम तो ठीक हैं, आप कैसे हैं? मैं भी ठीक हूँ। हाँ इमरान भाई कहाँ जा रहे हैं इस टाइम? ये रिजवान भाई कहाँ जा रहे हैं? आज शेखू मुनीब साहब अपने YouTube चैनल बनाने के बाद पहली ट्रीट दे रहे हैं हमें। कैसे शेखू मुनीब साहब, आज आप नखलिस्तान रेस्टोरेंट पे ट्रीट देने जा रहे हैं? हाँ, कहाँ जा रहे हैं? नखलिस्तान पे जा रहे हैं और आपका नाम भी भूल गया है। वहाँ पे एक इत्तेफाक ने मुझे दिखाया है। हाँ, आज मैंने आपको कहा था ना, आपके YouTube चैनल बने को तकरीबन 1-1.5 महीना हो गया है, तो आपने हमें ट्रीट देनी है, तो आपने ट्रीट नहीं दी हमें, तो इमरान भाई भी काम पे लगे हुए थे। इमरान भाई भी आप भी काम पे लगे हुए थे, मैं भी काम पे था, और फिर ट्रीट कैसे दे? अच्छा तो गाइज़, हम पहुंच चुके हैं इस वक्त पेट्रोल पंप पे। हमारी गाड़ी में पेट्रोल कम था, यहाँ से पेट्रोल डलवाते हैं और फिर आगे की तरफ बढ़ते हैं। हम कहाँ जा रहे हैं? अच्छा तो गाइस, हमने अब मूड चेंज कर लिया है क्योंकि नखलिस्तान हमें दूर पड़ता है। तो ये हमारे इलाके में नया रेस्टोरेंट खुला है, नवाबिस्तान रेस्टोरेंट। तो ये बहुत अच्छा इन्वायरमेंट है, तो हम इधर रुक गए हैं। बस अब ये इधर खाना खाते हैं, मज़ीद इंजॉयमेंट करते हैं। जी गाइस,
हम इस टाइम नवाबिस्तान रेस्टोरेंट पहुंच चुके हैं और ऑर्डर भी दे चुके हैं। 15 से 20 मिनट तक इंशाल्लाह खाना भी आ जाएगा, तो इंतजार करते हैं। गाइस, मैं मोहम्मद मुनीब शेख, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शेखू मुनीब पर। यहाँ पे आज खाना आ चुका है और यहाँ पे मैं वीडियो बना रहा हूँ और ये उमर भाई भी साथ हमारे वीडियो बना रहे हैं और ये बैठे हैं, ये भी मेरी उड़ा रहे। गाइस ये देखिए खाना आ चुका है, मेरे मुँह में पानी आ रहा है गाइस। गाइस ये भाई हंस रहे हैं गाइस। ठीक है, अगली वीडियो में मिलते हैं। तो गाइस खाने के आने से पहले इमरान भाई और रिजवान भाई ने सलाद ख़त्म कर दिया है और मुनीब तो मैं कहता हूँ दोनों हाथों से खा रहा था और बाकी रहे तारिक भाई और मैं। तारिक भाई भी दरमियान में सीन करा रहे हैं, लेकिन मैं वीडियो ही बनाई जा रहा हूँ। चलें देखते हैं फिर हमारे नसीब में है कि नहीं है सलाद। अस्सलाम वालेकुम। काका ये देखो, एक सलाद असा नहीं खाता, एक खाते इमरान भाई ने मुनीब साहब बकाया ए बेटर मेरा इना करे कच्चा बची गए पेन यार देखो नींबू पेन वसल पेन है लाला खिलते पेन खादी मैंने यार मुनीब यार खैर यार क्या जगह लिखना बेटे अगी दे देखो तारे खेलना यार खेलना यार एक खीरी वाला रहता दे मेरे बिरा को दे यार इतने जो दिए मेरा वसल खादी बेटे। मेरा नाम है मोहम्मद मुनीब शेख, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शेखू मुनीब और मैंने खाना खा लिया। ये लोग खाना खा रहे हैं। अभी तक मैंने कहा क्यों ना मैं वीडियो बनाता हूँ, आप लोग खाना खाएं, इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। बस वेटर को ऑर्डर दिया कि जाओ बोतल लेते हो। अब बोतल आ चुकी है गाइस और ये सब लोग बोतल पी रहे हैं और वेटर ये ठहरे और गाइस मैं भी अब बोतल पीने जा रहा हूँ। गाइस मैं बोतल पी लूँ फिर आपको मैं आपसे बात में अब मैं बोतल पीने लगा हूँ। ये मेरी बोतल है और मैं पीने लगा हूँ। मजेदार गाइस उमर भाई कह रहे हैं कि आप सही तरीके से पढ़ के बैठो, आते ला रहे हैं मारो ललिया बेटा भूल के मारो कह रहे मारो ललिया भूल के मारो।
भैया के काम देखे कह रहे खुश है के बैठे कह रहे मेरे होलिया पे पानी डाल गाइस खाना बहुत अच्छा था, मुझे तो मजा आया। आए इनसे पूछते हैं भाई आप बताएं। आप बताएं, आपने बता दिया ना बस वही ना। आपको कैसा लगा खाना बताएं बताएं। पहले पूरा खाने दो फिर बताएंगे। मैं आपसे पूछूंगा भाई, मैं तब तक वीडियो बना रहा हूँ फिर। हाँ भाई मेरी बोतल नहीं खत्म होनी तब तक मैं वीडियो बनाऊंगा। मेरी बोतल देखिए कितनी हो चुकी है। और गाइस जब तक मेरी बोतल नहीं खत्म होती तब तक मैं व्लॉग एंड नहीं करूंगा, ठीक है। पर विलेन तेरे बोतल तू एंड करने के बाद एक्शन बैठे हो चमा बात बंद कर, ठीक है गाइस। अगली वीडियो मिलते हैं। मैंने तो खाना खा लिया, अभी तक ये लोग खाना खा रहे हैं, इसलिए मैंने क्या है क्यों ना मैं व्लॉग बना लूं। गाइस जब मैं बोतल पीने लगा हूँ पता ही लगे। बहुत तेज बारिश आई है। अब गाइस बारिश स्टार्ट हो चुकी है और गाइस आपको हम बारिश का मौसम दिखाते हैं। चलें गाइस। बहुत सारी बारिश स्टार्ट हो चुकी है और मैं यहाँ पे बारिश आ रहा हूँ और देखें गाइस मेरे ऊपर बारिश आ रही है। और अच्छा तो गाइस आज का व्लॉग यहीं ख़त्म होता है, हम जा रहे हैं घर की तरफ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।